गर्मी का मौसम था। सूरज ऐसे तपा रहा था जैसे उसने कसम खा ली हो। किसान की भैंस पसीने पसीने हो गई थी। किसान ने एक नहीं, दो नहीं, पूरे 4 पंखे लगा दिए, लेकिन भैंस ने धीरे से गर्दन हिलाई। नहीं, किसान समझ गया अब कुछ बड़ा करना पड़ेगा। अगले ही पल किसान ट्रैक्टर भर के बर्फ ले आया, भैंस को बर्फ से ढका। लेकिन कुछ ही देर में बर्फ भी पिघल गई। अब किसान ने ठान लिया, तो कोई बंदोबस्त करूंगा। वो भागा, फ्रिज उठा लाया, फ्रिज खोला, भैंस चिल कर रही, आराम से बैठी, आंखें बंद, एक हल्की सी मुस्कान। लेकिन तभी किसान की आंखों से आंसू निकल आए। लोगों ने हैरानी से पूछा, क्यों रो रहे हो? किसान बोले, लाइक और सब्सक्राइब अब तक नहीं